बंदर जामुन के पेड़ पर रहता था। एक शार्क उसका दोस्त बन गया। बंदर उसे हर दिन मीठे जामुन खिलाता था। एक दिन शार्क की पत्नी शार्क से बंदर का दिल खाने की जिद करने लगती है। शार्क बंदर के पास जाता है और उसे खाना खिलाने के बहाने अपने घर चलने को कहता है। फिर जब रास्ते में होते हैं तो शार्क बताता है कि उसकी पत्नी उसका दिल खाना चाहती है। बंदर घबरा जाता है और चालाक बंदर शार्क से कहता है कि मैं अपना दिल तो पेड़ पर ही छोड़ आया, चलो वापस चलते हैं। मूर्ख शार्क बंदर को वापस ले आता है और बंदर तुरंत पेड़ पर चढ़ जाता है और बंदर की जान बच जाती है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया